जम्हाई लेना एक सामान्य और रहस्यमय प्रक्रिया है जिसे सभी मनुष्य अनुभव करते हैं। वैज्ञानिक अनुसंधान के अनुसार जम्हाई लेने का मुख्य कारण थकान और नींद की कमी है। जब हम थकान महसूस करते हैं तो हमारा शरीर अधिक ऑक्सीजन की मांग करता है, जिसे पूरा करने के लिए हम जम्हाई लेते हैं। जम्हाई की संक्रामकता का कारण अब तक पूरी तरह स्पष्ट नहीं है, लेकिन माना जाता है कि यह सामाजिक और तंत्रिका संबंधी कारकों से जुड़ा है। जब हम किसी को जम्हाई लेते हुए देखते हैं तो हमारा मस्तिष्क उसके भावनात्मक और शारीरिक अवस्था को समझता है और प्रतिक्रिया स्वरूप हम भी जम्हाई लेने लगते हैं। यह संक्रामकता सामाजिक बंधन और सहानुभूति के विकास से भी जुड़ी हो सकती है। इस प्रकार जम्हाई लेना केवल शारीरिक प्रक्रिया नहीं है,